बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझ पर दुरूशी की कसरत करो, बेशक ये तुम्हारे लिए तहारत है। सल्लु अलल हबीब। दाएं हाथ से खाना खाना सुन्नत मुबारक है। राशिद अतारी नूरी दवा खाने की तरफ से आज मैं एक नुस्खा लेकर आया हूँ खांसी का। वीडियो शुरू करने से पहले, नुस्खा बताने से पहले आपसे छोटी सी अर्ज है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे घंटी के निशान को भी क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। खांसी का बहुत ही आसान 2-3 नुस्खे बताऊंगा मैं आपको। खांसी वाकई बड़ी मूजी बीमारी है। खांसते खांसते इंसान की और भी कई बीमारियां पैदा हो जाती हैं। तो जब भी खांसी हो ना, पहले तो आप ऐसे कीजिएगा कि ना सब्ज इलायची लेके ना उसको पीस लीजिएगा, जितनी आपकी हस्ब जरूरत पीस लें उसको। चाहे तो दाने समेत पीस लें, चाहे तो दाने निकाल के छिलका फेंक दें, वो आपकी मर्जी है, कोई नुकसान नहीं है। तो पीसी हुई इलायची रख लें आप। जब भी खांसी हो ना, थोड़ी सी इलायची खा लें, वो पीसी हुई पाउडर खा लें आप, इंशाल्लाह खांसी फौरन रुक जाएगी। अगर फिर भी ना रुके तो थोड़ी पीसी हुई इलायची और थोड़ा शहद मिक्स करके आप इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह खांसी रुक जाएगी। फिर भी ना रुके तो शहद को गर्म कर कर पी लें, इंशाल्लाह खांसी खत्म हो जाएगी। फिर भी ना खत्म हो तो अदरक लेकर उसका रस निकाल कर 2-3 कतरे, थोड़ा सा कतरे निकाल के ना अदरक के रस में 2-3 कतरे शहद के डालकर इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह इससे भी खांसी का इलाज है। अल्लाह ताला हम सबको खांसी और तमाम जिस्मानी रूहानी बीमारियों से महफूज रखे, दोनों जहानों की भलाइयां अता करे। सल्लु अलल हबीब।